अगर आपके बच्चे को बार बार छींक आती है तो ये सिर्फ ठंड या धूल नहीं हो सकता। उनका इम्यून सिस्टम अननेसेसरी जंग लड़ रहा है। आप सोच रहे होंगे बस थोड़ा सर्दी है, ठीक हो जाएंगे, पर ये एलर्जी है, बॉडी का कंफ्यूजन है। जैसे बिना आग के फायर अलार्म बजाए एलर्जी होती है जब बॉडी किसी हार्मलेस चीज को एनिमी समझ लेती है, जैसे पोलन, पेट का बाल या नट्स। इम्यून सिस्टम रिएक्ट करता है जैसे कुछ बड़ी बीमारी आ गई हो। रिजल्ट छींक, खुजली, स्वेलिंग और कभी कभी लाइफ थ्रेटनिंग रिएक्शंस। ये सिर्फ एक स्नीज नहीं, ये इम्यून पैनिक है। अगर आपको ये फॉल्स अलार्म थियरी समझ आई तो सेव करो ये रील और शेयर करो किसी पेरेंट के साथ जिसको ये ज़रूरत है।